नमस्कार दोस्तों, तो स्वागत है आपको और एक नया वीडियो में। तो आज जो प्रॉब्लम हमारा हुआ था का ऑपरेटर बोल रहा था सर्किल ड्राइव स्विंग करने का टाइम जो ब्लेड स्विंग का मोटर है उसमें से आवाज़ आ रहा है, तो उसको चेक करने के लिए आ गए हम ऑलरेडी कल आया था, कल मैं अकेला था इसलिए वीडियो करने का मौका नहीं मिला। तो आज मेरा कॉलीग आया है, तो हम चेक कर रहे हैं, अभी पंप प्रेशर चेक कर रहे हैं, दिखा रहा हूँ कैसे करना है। प्रेशर चेक करने के लिए एक ही पोर्ट है। तो कल हम खोले थे इसको, पूरा फ्रिक्शन स्प्लिट वगैरह पूरा खोले थे, तो मोटर से आवाज़ आ रहा है। तो प्रेशर चेक कर रहे हैं, अभी मेन पंप का प्रेशर चेक करेंगे, उस टाइम पे मोटर घुमा के देखेंगे पंप का प्रेशर डाउन हो रहा है नहीं हो रहा है, क्या जितना होना चाहिए उतना ही है। ठीक है, तो अभी काम कर लेते हैं, बाकी का थोड़ी देर बाद करेंगे।